घुमाते रहो। तो फिर इसमें एक प्रॉब्लम हो गया। प्रॉब्लम का जैसे हम कांटा घुमाते, जैसे चक्का घूमता है ना 30-40 क्या क्या आवाज आता है। कैसा आवाज आता है? घुमाओ, देखिए ध्यान से सुने, देखिए घुमाओ, देखिए साउंड कैसा होता है। जैसे 60-70 में रफ्तार में चलता है, 60-70 का रफ्तार में और भी ज़्यादा आवाज आता है। तो इसका देखते इसका प्रॉब्लम क्या। पहले इसका वायर यहीं से खोलो, खुला ना। अभी घुमाओ, चक्का घुमाओ। अभी आवाज आता है चक्का से क्या? तो फिर चक्का से नहीं आता, इसका मतलब मीटर का जो केबल है इसी में प्रॉब्लम है। ठीक है ना। वायर को निकालो, पहले निकालो ऑयल को, थोड़ा घुमाओ, हाथ से घुमा घुमा के निकालो। तो ओहो, देखने दो। तो फिर देखिए निकाल दिए। तो फिर इसका जो रीजन था आवाज़ करने का, देखे इधर सही है। ठीक है ना। इसमें गीलापन है, मतलब गिरिस से भीगा हुआ है। इसमें क्या सूखा है, तो सूखा के लिए आवाज़ करता है। तो क्या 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 जैसा आवाज़ आता नहीं, तो हम लोग अभी क्या करते हैं, इसमें ग्रीस डालते हैं। ठीक है ना। तब फिर घुमा के देखते हैं। चलो इसमें ग्रीस लगाओ, सूखा में ग्रीस लगाओ, फटाफट से ग्रीस लगाओ, हल्का हल्का ग्रीस लगा दो। तो इसमें हम लोग ग्रीस लगाते हैं। तो ग्रीस लगाते तब फिर घुमा के देखते। ठीक है ना। अच्छा से लगाओ। तो फ्रेंड चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साइड में बेल आई घंटी मिलेगा उसको भी प्रेस करें, ताकि आगे जितना भी वीडियो डालेंगे इस चैनल में आपका पास हमेशा नोटिफिकेशन पहुंचते रहे। चलो आप घुसाओ। तो फिर आप वायर को घुसाते हैं। ठीक है ना। चलो जल्दी जल्दी। तो फिर हाईवे में बहुत रफ्तार से गाड़ी नहीं चलता है, बास सब ज़्यादा रफ्तार में चलता है। चलो जल्दी करो। तो वायर में ग्रीस लगा दे। ठीक है ना। आप घुसाते हैं इसको, तो आप फिर देखते घुमा के क्या होता है। तो फिर आप फिट कर लेते। तो फिर देखिए फास्ट चुका, आप घुमाते, घुमाओ घुमाओ, सही से घुमाओ, स्पीड में घुमाओ। तो फिर ध्यान से सुनिए, आवाज़ बिल्कुल बंद हो गया। ठीक है ना। रुको, हाँ फिर से घुमाओ। तो फिर बिल्कुल बंद हो चुका आवाज़। देखिए घुमाओ घुमाओ, 20 उठाओ, कम से कम 15 उठा, घुमाओ। 20 नहीं उठा पाओगे। तो फिर हाईवे में गाड़ी भी बहुत चलता है, इसलिए साउंड कम होता है। देखिए कोई भी साउंड नहीं है। तो फिर से एक बार घुमाओ, तो बिल्कुल सही हो गया। वो जो मीटर जैसे गाड़ी चलता है घस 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 आवाज़ आता था, वो मीटर का ही प्रॉब्लम था। मीटर ऑयल सूख गया था, मीटर का जो तार होता ना मीटर ऑयल, तो वो सूख गया था, इसलिए आवाज़ कर रहा था। वो बिल्कुल सही हो गया। तो ये काम कंप्लीट हो चुका है। तो फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो का साथ।